अचानक ट्यूबवेल खुदाई चल रही थी, अचानक जमीन के अंदर से पानी आना बात चालू हो गया। सरकार मंडी के पास जोरा माइनर छत नंबर 1 करीबन 7 से 1 फुट खुदाई हो चुकी थी। केवल पूरा कंप्लीट हो गया लमसम। इसमें चलते चलते अचानक सुबह 6 बजे जो पानी आने चालू हो गया। 3 घंटे पानी अच्छी हुई है, पूरा पानी से भर गया। पानी बड़ा मीठा है, अचानक से आ रहा है।